तो दोस्तों दलपत सागर का रिपेयरिंग चल रहा है। नया नया बना रहे हैं शायद। ये मेरा दोस्त सामने सामने चल रहा है, ये देखिए कैसा चल रहा है। और रिपेयरिंग हो रहा है इधर दलपत सागर में। दलपत सागर में और यहाँ रिपेयरिंग चल रहा है। इधर कुछ बना रहे हैं। यहाँ कोई नहीं, साफ सफाई चल रहा है।